हेलो दोस्तों, पीके कॉमेडी में आप सभी का मोस्ट वेलकम। तो आप लोग ने कमेंट किए थे कि टिकटॉक कैसे एडिट करते हैं वीडियो, शॉर्ट्स वीडियो। तो हम आपको बता रहे हैं कि सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा गूगल में जाके वहाँ टिकटॉक ऑडियो इफेक्ट MP3 डाउनलोड कर लो। ठीक है, वहाँ से डाउनलोड करने के बाद आपको आना है गैलरी में, इंसर्ट लोड कर लो। सबसे पहले टिकटॉक को मतलब एडिट करने के लिए सबसे अच्छा इंसर्ट, और इंसर्ट रहेगा उससे आपको एडिट करना है सबसे आसान तरीके से। सबसे पहले आप वीडियो शूट करो, कोई भी जो भी आप फनी टिकटॉक जो भी बना रहे हो उसको पहले अपना वो कर लो, शूटिंग कर लो। शूट करने के बाद आप सबसे पहले गैलरी में जाओ, जो अपना वीडियो रखे हो उस वीडियो को आओ लेके, वीडियो को लाओ। यहाँ पे हम चले जाते हैं इंसर्ट में, इंसर्ट में चले गए। सबसे पहले इंसर्ट में जाके वीडियो का दिया है, फोटो का दिया है, पैलेज का दिया है। तो आपको वीडियो बनाना है तो इसलिए वीडियो पे जाना है, वीडियो पे टच करना है। वीडियो पे जाने के बाद एक प्लस का निशान आ जाएगा, आपको न्यू लिखा हुआ है। ठीक है, अब इसके बाद हमें प्लस पर टच करेंगे। प्लस पर टच करने के बाद जो हमने फोटो पहले से लिया है उसको ले, जो मतलब शूट किया है वीडियो उसको ले लेते हैं। तो जैसे जैसे किए हैं वैसे वैसे ले लेते हैं। ठीक है, इसके बाद हम यहाँ पे ये नीचे सही का निशान है, इस पे हम टच कर देते हैं। इसके बाद हमारा यहाँ पे आ चुका है इंसर्ट में। तो अब इसको हम चालू करते हैं एक बार। रावण को कोर्ट में लाया गया और कहा गया गीता पे हाथ रखो। तो हमें लग रहा है थोड़ा आगे पीछे हो गया, तो इसको हमें चेंज करके अपने स्थान पे करना है। अब गीता पे सॉरी बॉस, आई एम नॉट इंटरेस्टेड। फिर से एक बार देख लेते हैं कहाँ मिस्टेक है। रावण को कोर्ट में लाया गया और कहा गया गीता पे हाथ रखो। रावण बोला सीता पे हाथ रखा तो इतना मैटर। तो इसमें एक हमारा एक ही मिस्टेक है। ठीक है, वो है कि जो लास्ट में था वो पहले हो गया है। तो इसको हम आसानी से कर सकते हैं। देखो, इसको हम क्या करेंगे, ऐसे दाबेंगे, ये देख लो, जब इस पे टच करोगे तो ऐसे हो जाएगा। फिर इसको जिधर चाहो उधर कर सकते हो, जैसे हमें ये लास्ट का है तो लास्ट में कर दिए। ठीक है, इसको लास्ट में करके ओके कर दिए। अब इसके बाद हमको सबसे पहले फिल्टर लगाना है इस पे। ठीक है, इस पे हमें सबसे पहले फिल्टर यहाँ पे ले लिए। अब जो सही लगे, तो हमको ये सही लग रहा है। रावण को कोर्ट में लाया गया और कहा गया गीता पे हाथ रख। एक पे लग गया, दूसरे पे भी लग गया, तीसरे पे भी लग गया, और चौथे पे भी लग गया। चौथे पे हम कर देते हैं ये वाला। ओके, यहाँ से हो गया। ऑडियो रिकॉर्ड म्यूजिक जगह बनाना पड़ेगा यार। माय म्यूजिक,
रावण को कोर्ट में लाया गया और कहा माय म्यूजिक आई एम नॉट इंटरेस्टेड। फ्री रिमूव पे टच करना है, ये रिमूव हो जाएगा। उसके बाद इंसर्ट का जो वाटर मार्क है हट जाएगा। ओके, इसके बाद हम एक्सपोर्ट कर देंगे यहाँ से। हो गया रेडी।